बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहीम मुरझा के काली झील में गिरते हुए भी देख मुरझा के काली झील में गिरते हुए भी देख सूरज हूँ मेरा रंग मगर दिन ढले भी देख आलम में जिसकी धूम थी उस शाहकार पर आलम में जिसकी धूम थी उस शाहकार पर दीमक ने जो लिखे कभी वो तबसरे भी देख तूने कहा न था कि मैं कश्ती पे बूझ हूँ तूने कहा न था कि मैं कश्ती पे बूझ हूँ आँखों को अब न ढाम मुझे डूबते भी देख शिकेब जलाली शखेब जलाली का असल नाम हसन रजवी सैयद हसन रजवी जदीद लहजे के शायर, जदीद गज़ल के शायर, जदीद ज़ायके के शायर ऐसा ज़ायका, ऐसा अजीब गरीब लफ्ज़ को बरतने का सलीका जो शिकेब को आता था बहुत कम शायरों को नसीब हुआ लेकिन बदकिस्मती देखिए कि बहुत कम उम्री में उन्होंने खुदकुशी की और मुतफ़ा जैदी के उस शेर के मस्दाक के अब जी हदूद सोजोज़िया से गुज़र गया अच्छा वही रहा जो जवानी में मर गया शिकेब के इस तरह के अशार खामोशी बोल उठे हर नज़र पैगाम हो जाए खामोशी बोल उठे हर नज़र पैगाम हो जाए ये सन्नाटा अगर हद से बड़े कोहराम हो जाए शिकेब अपने तारफ के लिए ये बात काफ़ी है हम उससे बच के चलते हैं जो रास्ता आम हो जाए इस तरह के शर इस तरह की इनफरादियत और इस तरह का लहजा मैंने पहले भी कहा दोबारा कह रहा हूँ कि बहुत कम शुरा के हिस्से में आया होगा ए, ये शर ये अशर देखे दो शर उसके बाद शिकेब की गजर की तरफ आऊँगा किनारे आप खड़ा खुद से कह रहा है कोई बिल्कुल मकबूला मेरवाना रह जाए आप महसूस कर सकते हैं किनारे आप खड़ा खुद से कह रहा है कोई गुमा गुजरता है ये शख्स दूसरा है कोई फसीले जिस्म पे ताज़ा लहू के छींटे हैं फसीले जिस्म पे ताज़ा लहू के छींटे हैं हदूद वक्त से आगे निकल गया है कोई शिकेब के इस तरह के अशार एक एक शेर पे घंटों बहस की जा सकती है शिकेब की गजल जो क्लास सेकेंड ईयर में शामिल है हम आज वो गज़ल आपके सामने रखेंगे उस गज़र की तशरी तोजी से पहले उस गज़र की क़रत मुलाहजा कीजिए पेज नंबर है दो सौ तैंतीस आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे जितने उस पेड़ के पल थे पसी दीवार गिरे मुझे गिरना है तुम्हें तो अपने ही कदमों में गिरूं जिस तरह साए दीवार पे दीवार गिरे तीरगी छोड़ गए दिल में उजाले के खतूत ये सितारे मेरे घर टूट के बेकार गिरे देख कर अपने दरोबाम लरस जाता हूँ मेरे हमसाए में जब भी कोई दीवार गिरे वक्त की डोर खुदा जाने कहाँ से टूटे वक्त की डोर खुदा जाने कहाँ से टूटे किस घड़ी सर पे ये लटकी हुई तलवार गिरे देखते क्यों शिकेब इतनी बुलंदी की तरफ न उठाया करो सर को कि ये दस्तार गिरे शिकेब जलाली की गजल तशरी की तरफ भी आएंगे तफहीम की तरफ भी आएंगे मुश्किल अलफाज के मानी की तरफ भी आएंगे आप तभी मेदप के साथ रहिए इन शाह आपको इस गज़ल की पूरी तभीम आ जाए अब देखिए इस गजल में जो मुश्किल हैं जो मुश्किल अलफा हैं उनके मानी की तरफ पसी दीवार दीवार के उस पार यानी दीवार के उस तरफ साए दीवार दीवार का साया तीरगी अंधेरा उजाले के खतूत रोशनी के आसार नरस जाता हूँ खौफ खाता हूँ डर जाता हूँ नरज जाता हूँ जब कोई वफा का नाम लेता है तो नरस जाने का मतलब यह है कि मुझ पर कब कभी तारीफ़ हो जाती है खौफ की वजह से हमसाए है, है पड़ोस को कहते हैं इर्द गिर्द जो आपके पड़ोसी हैं और उससे जो माशरा तश्कील होता है उससे जो माशरा तश्ल पाता है उसको हमसाए हैं वक्त की डोर वक्त का जो तसलसल है वक्त का जो तार है मुराद क्या है मुराद इसका यह है सांसों का आना जाना सांसों का आना जाना यानी इंसानी जिंदगी लटकी हुई तलवार लटकी हुई तलवार का मतलब है मौत यानी उसके सर पे मौत तलवार की तरह लटक रही थी ये देखें अजल को भी कहते हैं दस्तार पगड़ी को कहते हैं इस गजल में बहुत सी अलामात भी हैं उनको समझना भी मुश्किल है उसको समझाना आसान है लेकिन चूंकि सेकेंड ईयर के लेवल में इन चीज़ों का आना अब देखिए यहाँ पे पेड़ एक अलामत है सहन अलामत है दीवार भी इस गज़ल में अलामत है आ, एक तरह की तीरगी भी अलामत है उजाले या उजाला ये भी एक किस्म की अलामत है तो ये नई गजल का जो खासा है नई गजल में जो अलामत निगारी है जो शिकेब के यहाँ भी है जो जफर अकबाल के यहाँ भी है जो ताबिश के यहाँ भी है जो जदीद शरा है उन सब के यहाँ अलामत मौजूद है तो उनको समझना इतना मुश्किल नहीं है लेकिन चूँकि आप लोगों का लेवल नहीं है तो आपके लेवल को देखते हुए हमने इस गज़ल के मानी आपके सामने रख दिए हैं अब इस गज़ल की तशरी और इसमें जो शेर है उनकी तरफ हम आएंगे आप हमारे सामने मतलब पेशी खिदमत है आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे जितने उस पेड़ के पल थे पसी दीवार गिरे शिकेब जलाली अपनी बदकिस्मती का रोना रो रहे हैं वही बदकिस्मती जो उनके दिल दिमाग में रच बसी थी जो समाज के हाथों उनकी ज़िंदगी के साथ साथ आगे बढ़ती रही जो उनके मौत और उनकी ख़ुदकुशी पे मुंतज हुई थी उस बदकिसमती का रोना रो रहे हैं कहते हैं आके पत्थर तो मेरे सहन में दो चार गिरे मेरी बदबख्ती देखिए कि मैंने बड़ी मेहनतों से घर में दरख्त लगाया और उस दरख्त को बड़ी मेहनतों से पाल पोष कर जवान किया और बड़ा किया जब उस पेड़ पे फल और फूल आए जब उस फल को खाने का वक्त आया तो लोगों ने पत्थर उठा उठा के रहमान बाबा ने कहा है ना ना तलवरी की काणी पबारदार तलवरी की कहानी और तबोरजारदार हो न सका लेकिन यहां पे शिकेब कहते हैं कि जब मुझे उस पेड़ के फल खाने का मौका मिल रहा था और मैं बिल्कुल उन पके हुए पलों को हाथ लगाने वाला था तो बाहर से हालात ऐसे आए कि लोगों ने उन फलों को पत्थर मारने शुरू किए और बदकिस्मती देखिए होना ये चाहिए था और ये मुमकिन भी था कि उन फलों को जब लोग पत्थर मार रहे थे तो उन पलों में से अगर दो चार पल मेरे सहन में गिरते तो मैं उनको उठा के इस्तेमाल में ले आता लेकिन बदब्ती की इंतहा देखिए कि पेड़ के जो पल थे वो दीवार के उस तरफ गिर गए और जिन लोगों ने पत्थर फेंके थे वो सारे के सारे ढेर सारे पत्थर मेरे मुकद्दर बन गए और मेरे सहन में आ गिरे इससे बड़ी बदकिस और क्या हो सकती है कि जिस चीज के लिए आप मेहनत करते हैं जिस चीज के लिए आप आगे बढ़ते हैं जिस चीज के लिए आप दिन रात एक कर देते हैं जब उस तक पहुंचने और उसका जायका छकने का वक्त आता है तो वो चीज किसी और की हो जाती है दो चार हाथ जब के भी बाम रह गया बिल्कुल आप विक्ट्री स्टैंड तक पहुंचने वाले होते हैं यानी एक लिहाज से आप फाइनल मैच हार लेते हैं अगर इधर उधर के दूसरे मैच आप आग हारेंगे आपको आग इतना दुख नहीं होगा लेकिन जब इंसान फाइनल हार जाता है शिकेब जलाली ने कहा है कि जितने उस पेड़ के पल थे जो पेड़ मैंने लगाया था उसके फल किसी और के नसीब में चले गए मैं उसी तरह तही दामन रहा मेरा मेरा दामन फलों की बजाय पत्थरों से भर गया ये मेरी बदबख्ती की इंतहा थी वरना चाहिए तो ये था कि उन फलों में से थोड़े से मुझे भी मिल जाते अगर पत्थर मेरा मुकद्दर बन रहे थे तो कम से कम दो चार दाने फल तो भी मेरा मुकद्दर बन जाते तो मैं गिला शिकवा न करता लेकिन इस वजह से मैं बदबखती का मारा हुआ हूँ मैं अपनी बदब्ती का गिला कर रहा हूँ कि जितने उस पेड़ के पल थे, पसी दीवार गिरे नज़ीर तबस्सुम का उस्ताद नज़ीर तबस्सुम का शेर याद आ रहा है वो कहते हैं ये क्या कि मेरे सहन में शजर नहीं लगते ये क्या कि मेरे सहन में शज़र नहीं लगते शज़र तो लगते हैं उन पर समर नहीं लगते और ये शेर बड़ा प्यारा है उसी गजर का है जो तेरे होद की जुम्बिश पहन नहीं सकते जो तेरे होन की जुम्बिश पहन नहीं सकते मुझे वो हरफ जरा मोतबर नहीं लगते बात फिर दूसरी तरफ छपी जाती है अगले शेर की तरफ बढ़ेंगे मुझे गिरना है तो मैं अपने ही कदमों में गिरूँ जिस तरह सा दीवार पे दीवार गिरे, इसमें शिकेब ने अपनी खुदी और खुददारी की बात की है कि दूसरों के सामने झुकना दूसरों से कुछ मांगना और अपनी किसी चीज के लिए और किसी चीज के लिए ख्वार होने से बेहतर है कि बंदा अपनी ही मेहनत करे इकबाल का शर है अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है सिर आदम है जमीर कुर्फा है जिंदगी शिकेब क्या कहते हैं शिकेब कहते हैं मुझे गिरना है तो मैं अपने ही कदमों में गिरूँ अगर मुझे गिरना है अगर मुझे छोटकारी है अगर मुझे झुकना है तो मुझे अपने ही कदमों में झुकना चाहिए क्यों क्योंकि दूसरे कदमों पर झुकने से इंसान जलील हो जाता है दूसरों के आगे जूरी पे लाने से इंसान खार हो जाता है दूसरों से मानने वाला हाथ और अपनी दुनिया आप पैदा करने वाला हाथ जो है बराबर नहीं हो सकते पैगमरल वसलम की हदीस शरीफ है मेरे नबी ने फरमाया कि ऊपर वाला हाथ नीचे वाले हाथ से बेहतर है क्योंकि ऊपर वाला हाथों देने वाला और नीचे वाला हाथों मांगने वाला और लेने वाला है जिस तरह साए दीवार पे दीवार गिरे यानी अगर दीवार के साए पे अपनी दीवार गिर जाए तो ये दीवार के साए पे बोझ नहीं होगा क्योंकि दीवार का साया उस दीवार का अपना ही साया है उस दीवार के अपने ही वजूद का हिस्सा है तो मैं भी मेरा ज़मीर भी अगर मेरे अपने ही कदमों पे मुझे गिराता है तो ये इतनी बुरी बात नहीं है बजाय इसके कि मैं दूसरों के कदमों पे गिरूँ और उनसे मांगूँ और उनको अपना हाजत रवा और मुश्किल कुशा तस्लीम करूँ उससे बेहतर ये है कि मैं अपनी दुनिया आप पैदा करूं और ख़ुद मेहनत करके अपने लिए रास्ता बनाऊं इस तरह मैं अपने आप पे बोझ नहीं हूँ जिस तरह साये दीवार पे दीवार गिरता है तो वो दीवार के साये पे बोझ नहीं होता क्योंकि दीवार के साथ उसका साया भी उसके वजूद का हिस्सा होता है इस तरह मेरे ये कदम और मेरे ये पैर और मेरी ये टांगे भी मेरे वजूद का हिस्सा है अगर मैं इस तरह का कोई काम करूंगा तो ये घर की बात है घर में रहे तो अच्छा है तो ये घर वाली बात हो जाएगी इसका कोई नक्शा नहीं है अगले शेर की तरफ बढ़ेंगे तीर की छोड़ गए दिल में उजाले के खतूत ये सितारे में घर टूट के बेकार गिरे ये अच्छा शेर भी है और मुश्किल शेर भी है वही बदबख्ती का रोना है वही है रोना वही है कुड़ना वही है शोर जवानी की सी बुढ़ापा आया है इश्क ही में हमको मेंढंग आया रोना और खुड़ना क्यों है शिकेब कहते हैं तीर्गी छोड़ गए दिल में उजाले के खतूत उजाले के खतूत से मुझे तो मेरे दिल में जो अंधेरे हैं मेरे दिल में जो तारिकियां हैं जब उजाला आएगा तो इन तारिकियों का खात्मा हो जाएगा लेकिन इन तारिकियों का खात्मा होने की बजाय जो उजाले आए थे उससे मेरे दिल के अंधेरे और बढ़ गए ये सितारे मेरे घर टूट के बेकार गिरे सितारों का घर में टूट के आना खुद खुश खुशकस्मत ही की अलामत है एक लिहाज से लेकिन वो हो मेरे घर में और मेरी जिंदगी में खुशियाँ लाने उजाले लाने की बजाय क्या ले आए और तारिकियाँ बढ़ गई मेरी जिंदगी में मेरी किस्मत में इन उजालों की आमद मेरे लिए और भी मुसीबत का बायस बन गई मुझे ये तो मैं ये सोच रहा था मैं ये ख्याल कर रहा था क्या ख्याल कर रहा था कि जब उजाले आएंगे तो मेरे दिल और मेरे घर और मेरे पड़ोस में इर्द गिर्द जो अंधेरे हैं उनका खात्मा हो जाएगा और हर तरफ रोशनी ही रोशनी बिखर जाएगी लेकिन हो मेरी बदबख्ती देखिए और इन उजालों की आमद मेरे लिए और भी बायस मुसीबत बन गई मेरे लिए और भी जवाल का बायस बन गई ने कहा था ना हम तो किलाएगी फरागत तालीम हम तो समझे थे किलाएगी फरागत तालीम क्या खबर थी कि चला आएगा इलहाद भी साथ माह बिना की चिस्तर चरगोर बनी बिना की देर उसी तरह का मजमूर इस शर में बन रहा है अगर आप इस पर गौर करेंगे उजाले के खतूत उजाले के खतूत उजाले के नक्शों उजाले के, के जो आसार थे जब वो आ रहे थे मैं बहुत खुश हो रहा था मैं उनको बता रहा था कि इन शारी किस्मत उनके अंधेरे चंद दिनों के मेहमान हैं ये अंधेरे बच्चन दिनों में ख़त्म होने वाले हैं लेकिन ये क्या हुआ ओ हो देखिए कि वो उजाले अपने साथ ऐसे अंधेरे ले आए हैं ये मगरबी तहजीब के उजाले अपने साथ ऐसे अंधेरे ले आए हैं जिन्होंने हमारे मुसलमानों की अकल और होश हवास सब कुछ गुम कर दिया है हम मजीद अंधेरों में टांग टूयाँ मार रहे हैं अंधेरे हमारे इस वतन का मुकद्दर बन गए हैं और यही बात शिकेब जलाली ने बहुत पहले कही है इसी को कहते हैं बड़ी शायरी और आफ़ाकी शायरी अगले शेर की तरफ बढ़ेंगे देर देख कर अपने दरो लरस जाता हूँ चौथा शेर है मेरे हमसाए में जब भी कोई दीवार गिरे बहुत प्यारा शेर है आप देखें महसूस करें कि शिकेब ने अपने हमसाए का दुख अपने हमसाये का दुख अपने घर में ही महसूस किया है ये हमसाय का दुख अगर आप महसूस नहीं करेंगे वो आग आपके घर को भी अपनी लपेट में ले लेगी ले मिसाल के तौर पे हमारा अफ़ग़ानिस्तान है वहाँ पे बदमनी है वहाँ पे दहशत गर्दी थी वहाँ की दहशत गर्दी आज हम अपने घर में महसूस कर रहे हैं इधर भी बम धमाके हो रहे हैं मेरा पेशावर भी महफूज नहीं है मरदान भी महफूज नहीं है और मेरी कराची भी महफूज नहीं है इसकी वजह क्या थी इसकी वजह ये है इसकी वजह ये है कि वो जो हमारे पड़ोस में हो रहा है अगर हम उस पर खुश होने की बजाय अगर हम उसको वहां पर रोकने की बजाय अगर हम उस पर तालियां बजाने की बजाय अगर हम वहाँ जो जुदोजहद से इतफाक और इतिहाद से इस्लामी भाईचारे से उनको वहां पर रोकते तो आज वो आग हमारे घर को अपनी लपेट में न लेती शिकेब ने क्या कहा है शिकेब ने कहा है देख कर अपने दरोस जाता हूँ जब मेरे हमसाने में कोई साना होता है वहाँ पे कोई दीवार गिरती है वहाँ पे कोई शख्स मरता है वहाँ पे किसी के साथ जुल्म होता है तो मैं यहाँ पे नरस जाता हूँ क्यों हो, हो हो आज उनके साथ जुल्म हुआ है आज उसको सूरी पे चढ़ाया गया है ये जुल्म और ये जबर तो कल मेरे घर में भी आ सकता है ये जुल्म और ये जबर तो कल को मेरे अड़ोस पड़ोस को भी और मेरे अड़ोस पड़ोस से लेके मेरे आंगन को भी और मेरे सेहत को भी अपनी लपेट में ले सकता है ये बड़ी तकलीफ़ तकली सूरत हाल है दगावंडी खो बफ़दा वो तो, दगावंडी खो बे लखदाय वो तो, अशनाद अखबर को लगला कौला दगावंडी खो बे लखदाय वो अशनाद अखबर को रगला कवला कि अगर आप हमसाए की बेजती करेंगे उसके घर पर आपकी नजर है तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपका घर महफूज रहे यही बात शकेब ने इस शेर में बयान की है देखकर अपने दरोबाम लरस जाता हूँ कब लरस जाता हूँ कब मुझे खौफ आता है मेरे हमसाए में जब भी कोई दीवार गिरे मेरे हमसाए में जब कोई इस तरह का मसला हो जाता है तो मैं खौफ खाता हूँ मैं लरस जाता हूँ किस लिए लरस जाता हूँ कि वहाँ पे आज जो जुल्म हुआ है वो जुलम आज वहाँ हुआ है और कल होगा। तो ये बहुत खूबसूरत शेर भी है और हसब हाल शेर भी है मौजूदा दौर से लेके गुजा तीस चालीस साल से जो सिलसिला यहाँ चला आ रहा है वो शिकेब जलानी ने उन्नीस सौ छियासठ और उन्नीस सौ पैंसठ से पहले महसूस किया था ये जो बार बार मैं बड़ी शायरी का हवाला देता हूँ और मैं कहता हूँ कि शिकेब बड़ा शायर है तो उसकी वजह यही है जमाल एहसान जी कई इस तरह का शेर मुझे याद आ गया ना मेरे पड़ोस में गुजरा एहसान ए कोई मेरे पड़ोस में गुजरा एहसान-ए-हाकूई वगरना शहर में पत्थर तो फेंकता कोई मेरे पड़ोस में जो तबाही बर्बादी हो गई है उसकी वजह से लोगों ने लोगों ने मेरे शहर में रास्ते बना लिए अगले शेर की तरफ आते हैं जी वक्त की डोर खुदा जाने कहां से टूटे कब या किस घड़ी सर पर ही लटकी हुई तलवार गिरे मौत का कोई वक्त इंसान को मालूम है। नहीं है वक्त की डोर है सांसों की डोर है सांसों का सफर है यहाँ से शुरू हुआ है और वहाँ तक जाना है लेकिन किसी इंसान को भी किसी जरू को भी ये मालूम नहीं है कि उसकी मौत का मकाम कौन सा है लेकिन जब मौत आती है साय तक दिमून इजाजा आजल हो कि जब वो मौत आती है तो फिर क्या होता है खुद ब खुद इंसान मौत के मुंह में चला जाता है हम कहते हैं ना ये मोटरसाइकिल पर अगर सवार ना होता तो ये न मरता ये अगर पेशावर ना जाता तो बम धमाके का शिकार ना होता नहीं ये मौत वहां पे लिखी हुई है कि आपने वहां जाना है देखो तो मौत ढूंढ रही है बहाना क्या मुख्तलिफ ही बहानों से मौत आपकी तरफ आएगी ने कहा है कि मुझे भी पता नहीं है वक्त की डोर खुदा जाने कहां से टूटे ये जो मौत हमारे सर पे तलवार बनकर लटक रही है तो पता नहीं ये तलवार कब हमारे सर पे आ जाए ये तलवार कब हमारे सर को दो लख्त कर दे ये तलवार कब हमारे सर को दो टुकड़ों में तकसीम कर दे और सांसों की जो डूरी है उसको भी कर दे उसको भी मुकम्मल तौर पर मौत तल कर दे तो इस वजह से इंसान को मौत से पहले मौत की तैयारी करनी चाहिए कहते हैं वक्त की डोर खुदा जाने कहां से ढूंढे किस घड़ी सर पे लटकी हुई तलवार गिरी किसी को पता है कहते हैं कि मुझे तो पता नहीं है किस घड़ी किस वक्त किस सेकंड कहां पे किस मकाम पे ये लटकी हुई तलवार यानी ये ओपन मौत ये खुली ढली मौत कब किसी की जिंदगी और सांसों का और सांसों की दूरी का खात्मा कर दे और वक्त का तसल्स जो है वो तोड़ दे वक्त भी शिकेप के यहाँ एक बड़ी अलामत के तौर पर मौजूद है तो किस गड़ी सर पर ये लटकी हुई तलवार गिरे इसका पता किसी को नहीं है कि कब मौत आएगी कब सांसों की डूरी कटेगी और कब ये लटकती हुई तलवार हमारी ज़िंदगी का खात्मा करेगी आखिरी शेर की तरफ आएंगे जी मखता है देखते क्यों ही शिकेब इतनी बु, इतनी बुलंदी की तरफ न उठाया कर उस सर को कि ये दस्तार गिरे शिकेब ने इस शेर में उस अलमीय की तरफ इशारा किया है कि बहुत से लोग जाओ मनसब के लिए पैसों के लिए के लिए शॉर्टकट ढूंढते हैं बाटते हैं उसके पीछे और उसके लिए झुकते भी हैं और उसके लिए बिकते भी हैं शिकेब इस रवैये के खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं शिकेब ने कहा है देखते क्यों हो शिकेब इतनी बुलंदी की तरफ आपको ये जेब नहीं देता आपको इतनी बुलंदी की तरफ देखने की क्या जरूरत है आपको इतनी बुलंदी की तरफ देखना ही नहीं चाहिए क्यों नहीं देखना चाहिए देखिए कि जब मैं बुलंदी की तरफ देखूंगा अगर बुलंदी यहाँ तक है तो मेरी यहाँ तक नजर जाएगी अगर यहाँ तक है तो भी ठीक है अगर यहाँ तक भी थे लेकिन अगर आसमान की तरफ मैं देखूंगा तो मेरे सर पे जो पगड़ी है मेरे सर की मेरी जो टूपी है ये मेरे सर से गिर जाएगी और सर से टूपी का गिरना सर से पगड़ी का गिरना सर से दस्तार का गिरना बेइज्जती की अलामत है ने उन लोगों को लताड़ा है कि जो बड़ा हासिल करने के लिए ज़्यादा ज़्यादा से ज्यादा दौलत कमाने के लिए ज़्यादा ज़्यादा से ज्यादा दौलत के लिए तरह तरह के हथखंडे इस्तेमाल करते हैं कभी एक के दर पे झुकते हैं कभी दूसरे के दर पे झुकते हैं कभी क्या करते हैं इज्जतों को नीलाम कर देते हैं बिल किसी को किसी चीज का कोई एहसास नहीं है आपको एहसास दिला रहे हैं कि आपको इस तरह का कोई भी काम नहीं करना चाहिए इस तरह का कोई शॉर्टकट आपको अपनाना नहीं चाहिए जिससे आपकी इज्जत पे हर्फ आए जिससे आपको बेइज्जत होना पड़े अब सब कहते हैं ना पोख्ता से द्वीप आसाना मंजिल तदर से दो दी। तो का पसंद की के ना, क्या के ना? के ना चाहते कि आप आराम आराम से मेहनत के बलबूते अपने कुत बाजू पे भरोसा करके अपनी मेहनत पे आगे बढ़ेंगे तो आप आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाई स्टेप आगे जाएंगे लेकिन अगर आप छोटे हैं और बड़ा बनने की कोशिश कर रहे हैं नालायक है और ये समझे कि लोग आपको लाइक समझे आपके जेब में मेरी तरह एक रुपए भी नहीं है और आप कहें लोग मुझे बहुत बड़ा मालदार और बड़ा समझे तो इसके लिए आपको दूसरों के आगे झुकना होगा और जो दूसरों के आगे झुकते हैं ना वो बिकते भी हैं वो जलील भी होते हैं वो रसुआ भी होते हैं इसलिए इस तरह के अमल से अपने आप को बचाना बहुत बड़ा कमाल है और शिकेब इस शेर में आपको वही कहना चाहते हैं इसके साथ ही तशरी का अख्ताम होता है आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया आप हमारे स्टूडेंट्स हैं हम में फखर है। आप फ़ख्र है इन साथ रहेंगे हमारे चैनल के साथ रहेंगे तभी बेदब के साथ रहेंगे इस तरह के और भी बहुत से वीडियोज़ इन हम वक्तल फ़तल आपकी समातों और आपकी बसारतों की नज़र करेंगे बहुत शुक्रिया अल्लाह आप सबको अपनी अमान में